हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन हिस्ट्री नोट्स में। दोस्तों, रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा आपका रिजल्ट जारी कर दिया गया है दोस्तों, और अपना आप मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं दोस्तों। इसमें कि यह सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है दोस्तों। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए दोस्तों। मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि आपका रिजल्ट अपना कैसे चेक करना है और अपना मेरिट लिस्ट में आप अपना नाम कैसे ढूंढेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को में आप बने रहिए दोस्तों। और दोस्तों, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल के बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आपको रेलवे भर्ती से जुड़ी पल पल की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, पूरी खबर को देख लेते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं हम इसमें जनसत्ता न्यूज़ के ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपका रिजल्ट जारी कर दिया गया है और इसे कैसे चेक करना है और आप अपना मेरिट लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं। दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने वेस्टर्न रेलवे अप्रेंटिस के पदों के परिणाम जारी कर दिए हैं। जिन उम्मीदवारों ने अप्रेंटिस पदों के लिए आवेदन किया था वे आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से परिणाम चेक कर सकते हैं। चयनित उम्मीदवारों को इलेक्ट्रीशियन, टर्नर, कारपोरेटर, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, वेल्डर, जी&एस आदि अप्रेंटिस पदों पर 1 वर्ष के लिए नियुक्त किया जाएगा। कुल 3553 पदों को भरने के लिए यह भर्ती परीक्षा कराई गई थी। आरआरबी ने कट ऑफ और मेरिट सूची भी जारी की है। उम्मीदवार अपने स्कोर को देखने के लिए अपने क्षेत्र के आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन करके रिजल्ट चेक कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए आवेदकों को रजिस्ट्रेशन नंबर और जन्मतिथि की जरूरत पड़ेगी। तो दोस्तों, आपको अपना रिजल्ट चेक करने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और जन्मतिथि को इंटर करके वहाँ से चेक कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कैसे चेक करना है। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने आधिकारिक वेबसाइट पर जाएंगे दोस्तों, जिस जोन से आपने अपना फॉर्म भरा है। उसके बाद वेस्टर्न रेलवे अप्रेंटिस परिणाम पर लिंक पर क्लिक करेंगे दोस्तों। क्लिक करते ही दोस्तों आपको अपना चयनित उम्मीदवारों के नाम और कट ऑफ के साथ PDF दिखाई देगा। उसे आप डाउनलोड करके अपना प्रिंट भी निकाल सकते हैं या अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं। उसके बाद अपना चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, इस वीडियो में के माध्यम से आपको यही अपडेट देना था कि आपका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। आपने अगर फॉर्म भरा है तो जरूर चेक कर लीजिए, उसमें अगर आपका नाम होगा तो आपके लिए बढ़िया है दोस्तों। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।